अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। मेरा नाम मोहम्मद सईद और आप देख रहे हैं सईद हॉटवी। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वीडियो के आखिर में या टिकटॉक पे जो आप वीडियो देखते हैं उसके ऊपर के आखिर में फ़नी साउंड कैसे लगा होता है, तो कैसे लगाया गया होता है। तो आज मैं आपको सारी डिटेल इस एक वीडियो में बताऊँगा, तो वीडियो स्किप ना करना, जल्दी से मैं स्टार्ट करते हैं हम। तो सबसे पहले आपको एक कैमरे से वीडियो शूट करनी पड़ेगी। जो भी आपने जो कंटेंट लगाया है, जो भी आपका प्लान है, तो उसके मुताबिक आपने वीडियो शूट कर लें। उसके बाद आपने जाना है काइन मास्टर पर। काइन मास्टर तो आपके मोबाइल में होता ही है, हर किसी के मोबाइल में होता है। तो काइन मास्टर बहुत ज़रूरी होता है, ये हर जगह पर काम आता है आपको। तो काइन मास्टर में चले जाना है आपने। तो हम दोस्तों काइन मास्टर पर आ गए। इस पर जो प्लस का बटन दिख रहा है आपको, ऐसे आपने प्लस के बटन पर क्लिक करना है, ठीक है। मैंने प्लस, और आप किस के बारे में बना रहे हैं, यूट्यूब के लिए बना रहे हैं, टिकटॉक के लिए बना रहे हैं, तो मैं टिकटॉक के लिए बना रहा हूँ। तो ये दूसरे नंबर वाला मैं इस पर कर दूंगा क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद आप कैमरे में जाएंगे, जो आपने वीडियो शूट किया है वो आप लेंगे पहले। तो वीडियो मैंने ये ली हुई है, यही होगी, मैं चेक कर लेता हूँ। ये वीडियो आप देख सकते हैं, नहीं ये कैप्चर है, ठीक है, ये ठीक है। तो ये वीडियो मैंने अपने पास रख ली। इसके बाद आपको एक ऐसी वीडियो की ज़रूरत पड़ेगी जिसमें एंड पे फ़नी साउंड लगाओ, जो आपने लगाना हो वो साउंड लगाओ। तो वो वीडियो हम लेयर पे जाएंगे, लेयर पे जाने का मीडिया पे जाएंगे, मीडिया पे जाने के बाद वो वीडियो मेरे पास ये पड़ी है, मैं वो वीडियो ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो मैंने ले ली। ये वीडियो देख कर सकते हैं आप। मैं बता रहा हूँ आपको सब लोगों को कि किस तरह वीडियो के आखिर में फ़नी साउंड किस तरह लगाते हैं। तो यहाँ से हमने इसको लेना है, ठीक है। इस वीडियो को यहाँ से लेना है हमने। तो यहाँ से हम इसको देख लेते हैं क्या करना है, ठीक है। ये वीडियो यहाँ से हमने कर दी स्टॉप इसको, ठीक है। यहाँ से हमने क्या स्टॉप। इसके बाद सीज़र पे जाना है, ये कैंची बनी हुई, इस पे जाने के बाद आपने दूसरे नंबर वाले पे क्लिक कर देना है, तीसरे नंबर वाले पे। इसके बाद ये दो पार्ट हो गया, इसमें सादा से दो पार्ट में पहला पार्ट आपने कर देना है डिलीट। अब दूसरे पार्ट में से आपने पहले अपनी वीडियो जो एडजस्ट कर लेनी है कहाँ पर वो पार्ट, ठीक है। वीडियो सिंपल सी होती है। ये देखिए मैं आपको बना के दिखाता हूँ, ये जो चलती है वीडियो। मैं बताने वाला हूँ आपको सब लोगों को कि किस तरह वीडियो के आखिर में फ़नी साउंड किस तरह लगाते हैं। तो आखिर में फ़नी साउंड था, ठीक है, फ़नी साउंड था। ये फ़नी साउंड ये वीडियो ऊपर आ रही है, वीडियो कैसे ख़त्म करनी है, इसके लिए आपको इस वीडियो जो लगाई है आपने, इस वीडियो पर क्लिक करेंगे। वीडियो क्लिक करने के बाद ये जो साइड पे आ रहा है इस पर स्क्रॉल करते जाएंगे। सबसे नीचे आपको इन्फॉर्मेशन के ऊपर दिख रहा होगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो। एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे आप करेंगे जब क्लिक, तो इस तरह का एक नीचे ऑडियो बन जाएगा, और इस वीडियो का आपने डिलीट कर देना है डिलीट वाले बटन से, और ये वीडियो आपकी होगी तैयार। ये मैं बताने वाला हूँ आपको सब लोगों को कि किस तरह वीडियो के आखिर में फ़नी साउंड किस तरह लगाते हैं। तो ठीक है, ये मेरा साउंड वीडियो बन गई। वीडियो बनने के बाद हमने सेव कर लेनी है वीडियो को। एक्सपोर्ट पे जाके हाई पे कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने वीडियो को मतलब कि सेव कर रहे हैं जैसे कि, ठीक है। तो वीडियो हो रही है सेव। सेव करने के बाद आपको दिखाता हूँ कि वीडियो कैसी लगती है। तो चैनल को लाइक करेगा, पेज को, और चैनल को सब्सक्राइब कर देगा, और वीडियो को शेयर भी कर देगा, ठीक है। लो जी, हमारी वीडियो बन के होगी तैयार। नेक्स्ट प्लेयर पे जाते हैं, तो वीडियो हम देख सकते हैं कि वीडियो किस तरह तैयार हो चुकी है। मैं बताने वाला हूँ आपको सब लोगों को कि किस तरह वीडियो के आखिर में फ़नी साउंड किस तरह लगाते हैं। तो क्या करना होगा, ठीक है। तो आपने देख लिया, वीडियो तैयार हो चुकी है, वीडियो बन चुकी है। तो वीडियो आप क्या करना है, सीधा आप जाएं टिकटॉक पे अपनी प्रोफाइल पे, और जाके वीडियो को पोस्ट कर दें। अगर नहीं आप चाहते तो इस वीडियो को ऑडियो कर लें, ठीक है। इस वीडियो का ही ऑडियो बना लें पूरा का पूरा, वो सेव कर लें, और उसके बाद लिप सिंक करके टिकटॉक पे लगा दें। थैंक यू वेरी मच। अच्छा, बहुत समझ आ गई हो ना।